ले जी गाड़ी आ गई है ट्राई करके। अब पूछते हैं कि क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं ये टोयोटा करोला 1.6 अल्टस है, 2016 मॉडल है। ये गाड़ी स्टार्ट होकर बंद हो जाती है, साथ ही इंजन फैन ऑन हो जाता है इसका, फिर गाड़ी का स्विच ऑन हो जाता है पूरा का पूरा। ये इसके अंदर इशू आ रहा है। तो आप लोगों के साथ ये इशू अगर आया हुआ है तो शेयर करें इस वीडियो में, तो देखिए इसमें क्या मसला है और ये गाड़ी ऐसा क्यों कर रही है, और गाड़ी बिल्कुल पिक नहीं ले रही है। तो देखिए वीडियो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो इसमें फॉल्ट क्या है। गाड़ी होती बंद, करते हैं स्टार्ट। ये स्टार्ट होके बंद, स्टार्ट होके बंद, और इंजन फैन आ रहा है। अब मैंने शटर रखा हुआ है, अब बंद नहीं हो रहे। करो स्कैनर लगाओ, फिर बंद हो गई। स्विच आ नहीं रहे तो हम लोग कर लेते हैं इसको स्कैन। एक्सीटर रख रहे हैं तो वो स्टार्ट रह रही है, वरना बंद हो रही है। नहीं, वैसे कभी स्टार्ट रह भी जाती है, ये भी नहीं हो रही। मसला इसके वो इसी का ही है, जो इंजन सैन आ रहा है। इंजन सैन ख़त्म हो जाएगा तो ये भी सही हो जाएगी। हाँ, वो असल में जब वो की थी ना अलहदा, फिर ठीक हो गया था ये काम भी। बैटरी वगैरह ताकि लगाई थी आपने? लगाई थी तो फिर ये जो रुकना शुकना है ना बंद हो गया था। लेकिन करोला फिर जब आ गया तो वो भी आ गया। 1.6, ये जब 1.6 लाइट नहीं अल्टस थी तो है। ये रुकती भी नहीं थी। ECM इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, रीड फॉल्ट कोड। ये आ रहा है इग्निशन कोयल ए, इग्निशन कोयल बी, इग्निशन कोयल सी, इग्निशन कोयल डी, ABCD, यही आ रहा है। फिर आ रहा है P104, P105 और P103 भी आ रहा है। ये जो इसकी इग्निशन कोयल है ना, उसका इशू आ रहा है चारों का। और ज़रा बड़ा ये भी टाइट है, ये भी टाइट है। इसका भी आ रहा है, इसका भी आ रहा है, इसका भी आ रहा है, इसका भी आ रहा है। ग्रिप तो लूज नहीं है। अब मैंने गाड़ी स्टार्ट की है, फिर बंद हो गई। अच्छा जी, अब मैं इनको करता हूँ क्लियर। अच्छा, क्लियर फॉल्ट कोड करने के ऊपर ना मिस फायरिंग के कोड जा रहे हैं, मगर P133 का जो कोड है ये नहीं जा रहा, ये वहीं का वहीं है, ये क्लियर नहीं हो रहा जो है, ये नहीं जा रहा। अब इंजन साइन ऑफ हो गया है, फिर आ गया। ठीक है जी, ऑफ हो गए फिर आना, ऑफ हो गया फिर ऑन हो गया, और लाइट भी, गाड़ी बंद हो गई है। जाते हैं बैक, कहते हैं रीफंड कोड। तो ये इग्निशन कोयल ABCD का ये आ रहा है, और ये कोड नहीं आ रहा P103 का, ये नहीं जा रहा। तो इस पर करते हैं काम, जो फॉल्ट अक्सर शेयर करते हैं। अब आप मिस फायरिंग की बात करें ना, ABCD इग्निशन कोयल का जो कोड आ रहा है, तो चारों की चारों आपको कोयलों के ग्रेप, उनके करंट
और कोयलें चेक करनी चाहिए। अगर आप जाते हैं P1603 के ऊपर तो आपको एयर मास फ्लो सेंसर, एयर लीक, फ्यूल प्रेशर, एग्जॉस्ट लीक, थ्रॉटल बॉडी असेंबली, ये सब चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए। मगर गाड़ी स्टार्ट होकर बंद हो रही है और कोई मिस फायरिंग नहीं करती, स्टार्ट हो रही है और बंद हो रही है, एयर मास फ्लो सेंसर भी ठीक है, और जो स्पार्क प्लग हैं ये इसके कमज़ोर हैं। गाड़ी वाले कहते हैं आप ये तो नए लगाए ना पहले, तो हम लोगों ने इसके चार स्पार्क प्लग चेंज कर रहे हैं। स्पार्क प्लग का फॉल्ट नहीं है, स्पार्क प्लग का फॉल्ट नहीं है, वो गाड़ी वाले खुद चेंज करवा रहे हैं। और एयर मास फ्लो सेंसर भी ठीक है इसका, हमने बदल के भी चेक किया है इसका कि अक्सर ये ख़राब हो तो इस तरह के काम करता है, मगर ये कोड नहीं दे रहा, इसका फॉल्ट भी नहीं है क्योंकि गाड़ी का जो कोड क्लियर नहीं हो रहा, वो P1603 है, वो क्लियर नहीं हो रहा। जो मिस फायरिंग के कोड हैं वो क्लियर हो रहे हैं, मगर दोबारा स्टार्ट करने के बाद वो वापस आ रहे हैं। तो हमने फिर चाहा कि हम इसकी जो सारी चीज़ें हैं जो P1603 में आती हैं वो स्टेप बाई स्टेप चेक कर लेते हैं। तो पहले हमने एयर मास फ्लो सेंसर जो है वो चेक किया है, उसकी तसल्ली की है तो बस साल नहीं हुआ। फिर हमने थर्ड बॉडी खोली है, उसको बाहर निकाला है, उसको चेक किया है, वो गंदी थी, उसको हमने क्लीन किया अच्छी तरीके के साथ, फिर भी हमें मसला नहीं हुआ। मगर थर्ड बॉडी बहुत ज़्यादा गंदी हुई थी, इसकी वजह से भी RPM ड्रॉप हो सकता है, गाड़ी बंद हो सकती है। अगर इसकी जो मोटर है थर्ड बॉडी की वो कमज़ोर हो जाए तो तब भी ऐसा इशू आता है। मगर थर्ड बॉडी गंदी बहुत है, मगर इसका फॉल्ट नहीं था। थर्ड बॉडी साफ़ की है, लगा दी है, फिट कर दी है, स्पार्क प्लग हमने चेंज कर दिए हैं। अब गाड़ी हम करते हैं स्टार्ट। गाड़ी होगी स्टार्ट और RPM हो गए हाई और गाड़ी इस टाइम बंद नहीं हो रही है। थर्ड बॉडी साफ़ करने के बाद गाड़ी अब बंद नहीं हो रही, देख रहे हैं आप, इस टाइम गाड़ी स्टार्ट है और बिल्कुल बंद नहीं हो रही है। और गाड़ी का RPM बिल्कुल स्टेबल है, AC ऑन है, बिल्कुल बंद नहीं हो रही है। मगर गाड़ी थोड़ी देर चलने के बाद, स्टार्ट आने के बाद दोबारा गाड़ी में यही फॉल्ट लग जाता है। तो हम कहते हैं यहाँ के थर्ड बॉडी साफ़ की है तो मसला हल हो गया, तो ऐसे करते हैं थर्ड बॉडी ही चेंज करते हैं, उसी में ही फॉल्ट है। तो हम लोग थर्ड बॉडी मंगवाते हैं और चेंज करते हैं। एयर सेंसर, स्पार्क प्लग, थर्ड बॉडी साफ़ की, मगर फॉल्ट नहीं कर पाई। अभी ये थर्ड बॉडी पूरी नहीं मंगवाई हुई है, गाड़ी स्टार्ट होती है, बंद होती है, स्टार्ट होती है, बंद होती है। ये पूरी मुकम्मल मंगवाई हुई है, तो गाड़ी थोड़ी देर चलने के बाद बसा करती है। जो इसकी मोटर है वो स्टक हो रही है, वो काम छोड़ रही है। अभी ये चेंज करते फिर चेक करते हैं। वाटर टेम्परेचर सेंसर भी चेक कर लिए, ये भी ओके है। तो मैंने चारे चेक कर लिए, ओके हैं। प्लस तो चेंज कर दिए, तो उन्होंने खुद चेंज करवाए, तो पुराने हुए हैं चेंज कर दें आप। और इशू जो है ना थर्ड बॉडी के अंदर आ रहा है, इसके बाद चेक करते हैं। कोयल भी चेक किया हम लोगों ने, चारों बाहर निकाल के काम कर रही है बेहतरीन। मगर गाड़ी इग्निशन कोयल का देती है कोड और P1603 P4 का कोड देती है। हम लोगों ने थर्ड बॉडी काबली मंगवा ली, बिल्कुल जापानी इसकी ओरिजिनल, और चेंज कर दी, मगर फॉल्ट का वहीं का वहीं, क्योंकि जब हमने थर्ड बॉडी को साफ़ किया, लगाया, तो गाड़ी बिल्कुल स्टेबल होगी, बिल्कुल वन होगी। मगर थोड़ी देर चलने के बाद दोबारा फिर गाड़ी ने वही फॉल्ट शुरू कर दिया। तो हमारा जो था शक वो कंफर्म था कि थर्ड बॉडी जो है वो ख़राब है, उसकी मोटर सही नहीं है, जिसकी वजह से ये इशू आ रहा है। मगर हमने थर्ड बॉडी चेंज की, फॉल्ट वहीं का वहीं। अब आप बताएं फॉल्ट कहाँ पे है? कोयलें भी चेक हो गई, प्लग भी चेक हो गए, एयर सेंसर भी चेक हो गया, फ्यूल पंप भी चेक कर लिया, थर्ड बॉडी भी चेक कर ली, एक एक चीज़ चेक कर ली। और बाद हमने थर्ड बॉडी चेंज किया है, थर्ड बॉडी का ग्रिप चेक कर लिया,
और अगर थर्ड बॉडी के ग्रिप में इशू है, तार में इशू है, तो थ्रॉटल का कोड आए तो कोई कोड नहीं आ रहा। कोड आ रहा है मिस फायरिंग का 1 2 3 4 और P103 का। तो अब हमने क्या किया है, थर्ड जो इसका एयर सेंसर है ये भी अपना वापस लगा दिया है, जो इसका अपना ओरिजिनल है वो वापस लगा दिया है, क्योंकि मसला हल नहीं हुआ। तो कभी आपके सामने फॉल्ट होता है और आपको नज़र नहीं आता, आप उस चीज़ को चेक भी कर रहे होते हैं और वो आपको ठीक नज़र आ रहा होता है। अभी मैंने दोबारा गाड़ी स्टार्ट करनी है और चेक करनी है। इस टाइम गाड़ी स्टार्ट है और इंजन साइन आ रहा है, ये हम कोड कर देते हैं क्लियर ताकि इंजन साइन ऑफ हो जाए। उसके बाद चेक करते हैं, थोड़ी गाड़ी को रखते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं कि अब गाड़ी बंद होती कि नहीं होती, क्योंकि गाड़ी थोड़ी देर स्टार्ट रखने के बाद बंद होना शुरू होती है। फिर इंजन साइन भी देती है और साथ में मिस फायरिंग के कोड देती है और P103 के कोड देती है। ये कोड इसके आते हैं, ये देखिए सारे कोड आ रहे हैं, मैंने क्लियर किए और लाइटें इसकी ऑफ होगी और थोड़ी देर मैंने गाड़ी को रखा स्टार्ट। उसके बाद फिर फाट गाड़ी बंद होगी, देखें आप, फिर करते हैं स्टार्ट, फिर बंद। तो बात वहीं की वहीं है। अब सब चीज़ें चेक करने के बाद इग्निशन कोयल को भी चेक किया हमने, इसकी ग्रिप चेक की है, वायरिंग चेक की, फ्यूज चेक की है, कोई चीज़ छोड़ी नहीं। तो कोयल जो है बाहर निकालने पे ठीक काम कर रही थी। हमने देखा आरपीएम स्टेबल होते हैं, बेहतरीन गाड़ी होती है, थोड़ा चलती है, उसके बाद फिर वहीं की वहीं चलती है, मगर कोड मिस फायरिंग के आते हैं। तो अब हमने क्या किया, अब हमने इसकी चारों की चारों जो इग्निशन कोयल हैं वो चेंज कर दी हैं। इग्निशन कोयल क्या करती हैं, इग्निशन कोयल के बूट क्रैक हो जाते हैं या इग्निशन कोयल काम छूट जाती है एक कोयल, तो गाड़ी मिस फायरिंग करती है। यहाँ पे गाड़ी कोई मिस फायरिंग नहीं कर रही है और सिर्फ क्या हो रहा है, गाड़ी इंजन साइन दे रही है और गाड़ी बंद हो रही है। अब हमने कोयलें चेंज की हैं, अब हम गाड़ी को करते हैं ड्राइव और चेक करते हैं अब गाड़ी की क्या पोजीशन है ड्राइव के बाद। गाड़ी आ गई है ट्राई करके, अब पूछते हैं कि क्या ग्यारह कोड खत्म है। फॉल्ट था सिर्फ और सिर्फ इग्निशन कोयल का, स्पार्क प्लग कमज़ोर होने की वजह से ये होगी शॉर्ट, लगता है ऐसे ही है, मगर चारों की चारों कोयलें शॉर्ट हैं। थोड़ी देर चलने के बाद ये करंट छोड़ जाती हैं और मिस फायरिंग का चारों कोड देती हैं और गाड़ी को कर देती है बंद। फॉल्ट इन इग्निशन कोयल का था। अभी गाड़ी बिल्कुल बेहतरीन है। इस गाड़ी का काम किए हुए हमें आज 3-4 दिन हो गए हैं। कोयल चेंज करने के बाद कोई शिकायत नहीं है और जो चीज़ें हमने इसकी चेंज की थी वो वापस लगा दी हैं, क्योंकि उनका फॉल्ट नहीं था, फॉल्ट इग्निशन कोयल का था। जैसे हम चेंज कर देंगे तो मसला हल हो गया है। और जैसे ही हमारे साथ ये वाक़या पेश आया और हमारे से फॉल्ट ट्रेस नहीं हो रहा था, तो हम लोगों ने वीडियो स्टार्ट की और आपके लिए आपके साथ फॉल्ट शेयर किया। जब भी ऐसा इश्यू आए तो पहले इग्निशन कोयल चेंज करें ताकि आपका मसला फ़ौरन हल हो जाए। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ 5 टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें, जो हमें याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।